अरे मेरे प्यारे पंछी, में देखने में कितना ज्यादा खूबसूरत दिखता हूँ, है ना। अरे ये क्या टुल्लू का मैसेज, उसके पास जाना पड़ेगा। अरे रुक जा कहाँ पर जा रहा है। अरे यार चंपा, मेरे को बहुत तेज प्यास लग रही थी, इसलिए मैं पानी लेने के लिए जा रहा था, बस इतना ही काम था मुझे। ये ले पानी, एक बोतल नहीं, तेरे लिए पूरी कैन लेके आई हूँ, उसमें से पिए, कितना पानी पी सकता है तू, मैं भी देखती हूँ आज। ये ले चंपा, पानी खत्म। ये ले अभी इसको और पी के जा। अरे चंपा, तेरे को नहीं छोड़ूंगा, अब तेरा दांत तोड़ दूंगा। अरे यार चंपा ने तो उल्टे ही मेरे दांत तोड़ दिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब कर दे।